पत्थर की चमक है न नगीने की चमक है। पत्थर की चमक है न नगीने की चमक है। चेहरे पे सीना तान के जीने की चमक है। पुरखों से विरासत में हमें कुछ न मिला। पुरखों से विरासत में हमें कुछ न मिला। जो दिख रही है खून पसीने की चमक है। एजुकेशन और स्किल्ड। एजुकेशन एंड स्किल्ड। एजुकेशन आपको नॉलेज देता है, स्किल्ड आपको पैसा देता है। जब आप नॉलेजेबल बन जाएंगे, जब आप काबिल बन जाएंगे, तो पैसा आपको फॉलो करेगा।